नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे टॉप 3 होम्योपैथिक मेडिसिन, जिसका पहला नाम है एसबीएल की ड्रॉप नंबर 6, जो खांसी जुकाम में राहत देती है। इसे आप जो है यूज़ करें, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगी दोस्तों। अगली हमारी मेडिसिन है, उसका नाम एसिड कार्बोलिक है। कटे फटे घाव और इन्फेक्शन में लाभकारी है। दस्त हो, उल्टी हो, इसमें भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट। तीसरी हमारी जो मेडिसिन है, उसका नाम कोरैलम है। ये नींद न आने, अनिद्रा की समस्या में सहायक होती है दोस्तों।